जब आप छींक को रोकने की कोशिश करते हैं तो शरीर पर एक्स्ट्रा प्रेशर पड़ता है। आपकी छाती और पेट में दबाव बढ़ता है जो आपकी ब्लड वेजल्स पर असर डाल सकता है। इससे इंटरनल ब्लीडिंग का खतरा हो सकता है। छींक को दबाने से इसका असर आपके कान और साइनस कैविटीज पर भी पड़ता है। ये दबाव आपके ईयर ड्रम को नुकसान पहुंचा सकता है और कभी-कभी सुनने में तकलीफ भी हो सकती है। और सबसे बड़ी बात, छींक को रोकने से आपकी नाक, आंखों और ब्रेन में ब्लड वेजल्स फटने का खतरा बढ़ सकता है। तो ये एक गंभीर मेडिकल इमरजेंसी भी बन सकती है। और छींक को रोकना नहीं है, छींक बहुत ज्यादा जरूरी है। ये हमारे शरीर का डिफेंस मैकेनिज्म है जो हार्मफुल बैक्टीरिया और वायरस को बाहर निकालने में हेल्प करता है।